बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। इस वक्त मैं खड़ा हूँ शाहताज कॉलोनी के पास। शाहताज कॉलोनी के पास टोयोटा कैंट मोटर्स, ये बिल्कुल शाहताज कॉलोनी के पास है। यहाँ पे आपको काम की पोजीशन दिखाता हूँ। शाहताज कॉलोनी मुकम्मल इस वीडियो के अंदर मैं कवर करूँगा। नाले का काम, सड़क का काम और उसके आसपास कितना काम हुआ, सब कुछ इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। ठीक है, टोयोटा कैंट मोटर्स, यहाँ पर नाले की पोजीशन आप देख लें। ये सारे गटर 100% मुकम्मल है यहाँ पर। ठीक हो गया। बाकी ये रोड की कंडीशन यहाँ पे देख लें, ये भी आपको यहाँ पे दिखा दूँ ताकि फिर आगे चल सकूँ मैं। ये देख लें, ठीक हो गया। दूसरी जानिब आपको साइडों पे जो खुदाई हो रही है, जो पाइप डलने हैं बरसाती पानी के लिए, जिसका पानी इस नाले के अंदर आएगा, वो कितनी खुदाई हुई है, वो ये हुई है। अभी फ़िलहाल ये खुदाई वाला काम रोका हुआ है इन्होंने। टोटल कंप्लीट फोकस इस नाले के ऊपर है, क्योंकि बरसात का मौसम शुरू होने वाला है, तो नाले का काम पहले यहाँ पे कर रहे हैं ताकि यहाँ पर किसी किस्म का वाल्टन वाले दोबारा वो मसाइल का सामना ना करना पड़े जो वो इससे पहले कर चुके हैं। अब आगे चलता हूँ, आगे काम की पोजीशन दिखाता हूँ, तो आए फिर मेरे साथ। अच्छा, तो वाल्टन कैंट मोटर्स की दूसरी जानिब में आ गया हूँ। यहाँ पर काम की पोजीशन दिखाऊँ। यहाँ पर ये काम रहता है गटर वाला, ये जो आपको स्टील वर्क नज़र आ रहा है, 1 2 3 हिस्से रहते हैं यहाँ पर होने वाला है। बाकी ये यहाँ पे रोड का जो वो होता है, रोड लाइट्स होती है, ये उसका पोल बना हुआ है। और ये इसके अलावा ये सारे 100% मुकम्मल हो चुके हैं। ये 100% यहाँ पर मुकम्मल हो चुके हैं। अच्छा, एक और चीज़ यहाँ पर बता दूँ, आगे चल के दिखाता हूँ। ये खुदाई हुई है यहाँ पर शाहताज कॉलोनी के पास, इस वक्त मैं खड़ा हूँ। ठीक है, ये यहाँ पर उन्होंने खुदाई की है और यहाँ पर बिल्कुल मेन जो स्ट्रेट गली है इस खुदाई के, ये उसको कनेक्शन दिया कि इसका जो पानी आएगा बरसात का, वो सारा इस नाले के अंदर आएगा और यहाँ से सीधा होता हुआ वो सुराख छोड़ा हुआ है, उसके अंदर ये सारा पानी जाएगा। वो सामने टोयोटा कैंट मोटर्स है। ठीक हो गया। अब आगे चलता हूँ। बाकी उसके अलावा जो नाले का काम है, ऊपर सारा उन्होंने ऊपर मिट्टी डाल दी है। अब आगे चलता हूँ, आगे दिखाता हूँ आगे क्या पोजीशन है। अच्छा, मैं आ गया इस वक्त शाहताज कॉलोनी। ये इस हाथ पे मेरा हाथ देख रहे हैं आप, ये टोटल कंप्लीट शाहताज कॉलोनी है। यहाँ पर पोजीशन देख लें नाले की, ये सारी उन्होंने मिट्टी डाल दी है, ऊपर से उन्होंने कवर कर लिया है नाले को। अच्छा, यहाँ पर एक और चीज़ दिखा दूँ जो सबसे अहम चीज़ है कि ये जो रोड आप देख रहे हैं, इस रोड के ऊपर उन्होंने मिट्टी भी डाल दी है, रेत डाल दी है। इसके ऊपर कंप्लीट सारी रेत डली हुई है। दूसरी जानिब भी दिखा दूँ आपको, लेकिन अगर दूसरी जानिब में जाऊँ कोड़े स्टॉप वाली साइड पे, तो वहाँ पर रेत नहीं डली। बाकी रोड को बिल्कुल उन्हें एक स्ट्रेट किया हुआ, लेकिन मिट्टी वहाँ पर डली थी, रेत नहीं डली। अच्छा, यहाँ पर कूड़ादान देख ले शाहताज कॉलोनी का, ये वाला कूड़ादान भी यहाँ से उन्होंने तोड़ दिया है और ये सारे ख़त्म हो गए। मैंने आपको बताया था ना, जैसे पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जितनी चीज़ें भी इस प्रोजेक्ट के दरमियान आएगी मेन रोड के ऊपर, वो सारी यहाँ से रिमूव कर दी जाएगी। फ़िल्टर हो, कूड़ादान हो, पोल हो, इलेक्ट्रिक पोल हो, इलेक्ट्रिक वायर, पावर केबल, जो भी है व्हाट्सएवर, हर चीज़ यहाँ से ख़त्म कर दी जाएगी। ये बड़े बड़े पाइप यहाँ पर पड़े हुए हैं, ये सारी यहाँ पे खुदाई होनी, पाइप डलेंगे और फिर उसका कनेक्शन जो है ना इन नालों के साथ हो जाएगा। ठीक हो गया। यहाँ पे अब ये वाला है अपना फ़िल्टर, ये भी हो जाएगा ख़त्म यहाँ से अनकरीब। अभी इसको इसलिए नहीं छोड़े क्योंकि इस प्रोजेक्ट पे थोड़ा सा टाइम लगना है। हालांकि डेडलाइन तो इसकी अक्टूबर की दी गई है CBD की तरफ से भी, लेकिन उसको अभी इसको नहीं छेड़ रहे, ये कर लेंगे बाद में, ये आखिरी स्टेप है। तो यहाँ पर ये काम टोटल कंप्लीट इतना ही है। तो ये सामने शाहताज कॉलोनी है, बिल्कुल सामने आगे वो पानी दिया जा रहा है। तो वीडियो इतनी ही थी आज की शाहताज कॉलोनी की। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, न्यू वीडियो होगी, लेटेस्ट अपडेट्स होगी हमारे पास। वीडियो का अख्तिताम यहीं पर करते हैं, हमें दीजिएगा इजाज़त नेक्स्ट वीडियो के लिए। अल्लाह हाफिज़।